अरे कोई सास तो छेड़ो। झुका के सर को पूछो, मैडम हाउ डू यू डू। नहीं नहीं भाभी, ऐसे नहीं, एक्टिंग करके बताओ। झुका के सर को पूछो, मैडम हाउ डू यू डू, हाउ डू यू डू। झुका के सर को पूछो, मैडम हाउ डू यू डू, हाउ डू यू डू। जब वो कहे हाउ डू यू डू, बोलो आई लाइक यू, आई लाइक यू। समझे? झुका के सर को पूछो, मैडम हाउ डू यू डू, हाउ डू यू डू। जब वो कहे हाउ डू यू डू, बोलो आई लाइक यू, आई लाइक यू। ऐसा क्या? अब तुम करके दिखाओ, कैसे बोलोगे? हाउ डू यू डू? हाँ, हाउ डू यू डू? आई लव यू। ओहो, आई लव यू इतनी जल्दी नहीं रे बाबा। गर्व करे तुमको पसंद तो वो शर्माएगी, तब समझो ये मछली जाल में फंस जाएगी। गर्व करे तुमको पसंद तो वो शर्माएगी, तब समझो ये मछली जाल में फंस जाएगी। मिला के आंखों से आंखें, बोलो कर दिया क्या जादू। जब वो कहे क्या जादू, बोलो बोलो बोलो, चुप क्यों हो? आई लाइक यू। हाँ, अब तुम्हारे भेजे में बात आई, अब आगे बढ़े। ठहरो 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 ठहरो। अरे तू भी चुप हो जा, खामखा बीच में बजाता रहता है। अच्छा भाभी, अगर वो नहीं शर्माई तो? अरे पागल बुद्धू, वो अगर नहीं शर्माई तो कोई और शर्माएगी। ऐसा क्या? हाँ। प्यार से तुम फिर हाथ पकड़ के किसी कोने में ले जाओ, जरा सा वो घबराएगी और जरा सा तुम घबराओ। प्यार से तुम फिर हाथ पकड़ के किसी कोने में ले जाओ, जरा सा वो घबराएगी और जरा सा तुम घबराओ। अब गले में डाल दो बाहें, बोलो बोलो बोलो, चुप क्यों हो? आई लाइक यू। अब क्या हुआ भाभी? ओहो, यहाँ बोलो आई लव यू, आई लव यू। आई लव यू।